गुड मॉर्निंग, सुप्रभात दोस्तों। भाई बद्रीनाथ और केदारनाथ से घूम के आ गया हूँ और वहाँ से आने के बाद क्या है कि भाई तबीयत हो गई थी खराब, तो 2-4 दिन कोई ब्लॉग नहीं बनाया, वो वहीं वाले में डालता रहा। एक तो गले में दिक्कत हो रही है, बढ़िया वाली कतीब दर्द हो है सही। भाई अगर आपको जाना है बद्रीनाथ केदारनाथ घूमने के लिए तो अपनी दिवाली है, दिवाली से वैसे तो कहते हैं कि वो दिवाली वाले दिन बंद हो जाएगा, पर दिवाली वाले दिन बंद नहीं होता है, उससे कम से कम 1 हफ्ते बाद बंद होता है वो। तो आपको जाना है तो आप जा सकते हो। दोनों का रास्ता अपने यहीं से है, हरिद्वार से श्रीनगर और रुद्रप्रयाग। जो मेन पॉइंट है वो रुद्रप्रयाग ही है। रुद्रप्रयाग से दोनों का रास्ता अलग हो जाता है, केदारनाथ का अलग और भाई बद्रीनाथ का अलग। दोनों ही जगह बहुत बढ़िया है भाई। दोनों में क्या है, रास्ते दोनों के थोड़े थोड़े ख़राब हैं, पर जब आप ख़राब रास्तों से वहाँ जब पहुँचते हो ना मंदिर में, तो आपको बड़ा सुख की अनुभूति होती है, बहुत बड़ा अच्छा लगता है आपको। तो भाई अगर जाना है तो ज़रूर जाओ। कोशिश करना कि भाई आप रुद्रप्रयाग तक अपनी गाड़ी लेके जाओ, उसके बाद है ना उनकी गाड़ी वहाँ आप उनको रेंट दे दो पर पर्सन के हिसाब से, उसमें जाओ तो आपको बिल्कुल भी सिरदर्दी नहीं होगी, ना गाड़ी चलाने की ना किसी और चीज़ की। आराम से दर्शन करो और दर्शन करके फिर वापस आ जाओ। रुद्रप्रयाग से आपसे गाड़ी उठाओ और अपने घर आ जाओ। भाई दोनों ही जगह है ना टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो है, मौसम किसी भी टाइम वहाँ चेंज हो जाता है, तो अपने जो कपड़े वगैरह है वो अपने अच्छे से लेके जाना अगर आपको जाना ही है तो। और भाई काफ़ी दिन बाद घर से ब्लॉग बनाया है और देख लो धूप निकल रही है और यहाँ भी है ना ठंड शुरू हो गई है अब हल्की हल्की। देखो कितना बढ़िया मौसम हो रहा है, काफ़ी दिन बाद दिखाने लग रहा हूँ। और मैं तो पेड़ बोल रहा हूँ, अपने पौधे भी बहुत दिन में संभाले हैं, ये भी सही बड़े बड़े हो रहे हैं। देखो मैं आपको दिखाता हूँ मेरे पौधे कितने बड़े हो गए। भाई सिस्टर आई हुई थी बड़े वाली, तो उसको भी यानी मम्मी जिस दिन आई थी ना वहाँ से तिलवाड़ा से, जब वो घर पहुँचे उससे अगले दिन वो सिस्टर आ ली थी, तो आज उसको छोड़ के आया हूँ बहादुरगढ़ तक, ताकि जीजा जी उसको ले जाएंगे। और वो फिलहाल गई है मेरी छोटी वाली जो बहन है जो बहादुरगढ़ रहती है वो मैक सिटी में, उसके पास। और भाई जो मौसी वाला लड़का जिसको मैं उस दिन आंटी बोल रहा था, और वो कह रहे थे ना कि मैं आंटी नहीं हूँ मैं मौसी हूँ, भाई जो वो लड़का लेने गया था ना मेरी मौसी वाला गोलू, तो भाई उनका भी जो भी खर्चा पानी लगा, मान ले तेल वगैरह का 6,000 रुपये, तो उसको वो भी देने हैं। उससे पूछा था मैंने कि भाई तेरे कितने रुपए हो गए, ये बोला कि भाई 6,000 रुपये हो गए। मैं ठीक है भाई तेरे 6,000 रुपये तेरे को मिल जाएंगे। भाई मैं फ़िलहाल अब क्या है कि गांव में पहुंचने वाला हूं, और मेरी आवाज़ से आपको लग तो रहा होगा कि भाई तबीयत मेरी ख़राब हो रही है, तो आज मैं भी कटिंग वगैरह कराऊंगा और कल से स्कूल में जाना है। आज जो छोटी बहन है उसका तो मैं दिवाली वाला जो तोहफे वगैरह होते हैं वो दिया आया हूँ। कल कोशिश करूँगा जो बीच वाली सिस्टर है उसके घर जाने की, और जो बुआ है हमारी उसके घर जाने की, और फिर मैं हो जाऊंगा फ्री। जब मैं मान लो बद्रीनाथ केदारनाथ जा रहा था ना, वहां तो चलो बारिश होती है, यहाँ भी लगातार 3-4 दिन बारिश हुई थी, और जितने भी खेत थे ना ये थोड़े बहुत सूख गए थे। अब ये दोबारा फिर इसमें बिल्कुल जल भर गया, पानी हो रहा है। और अभी मैं तो उसने छोड़ कर आया हूँ, तो मैं देखने लग रहा हूँ कि भाई यहाँ तो फिर पानी भरा है। भाई घर पहुँच गया हूँ, ये लगा लो 2 मिनट में घर पहुँच जाऊँगा। घर पहुँच के फिर बात करता हूँ आपसे। ले भाई खाना खाने का टाइम हो गया है, खाना खा लेते हैं। ये अपना देख लो लेट रहा है, या खाना लिया ही। और भाई जी आपने पढ़न लग रही है, और खाने में देखो ये यानी आलू की शिमला मिर्च की सब्जी है, लस्सी है। भाई लस्सी पी के देखूं, बीमार तो हो ही रहा हूँ थोड़ा और सही।
और रोटी हरी मिर्च लेकर आ जा, चाहे अचार लिया, मेरे तीमन ने चाहिए बिल्कुल चरचरा चरचरा सब कुछ। चला जिया ऊपर, थोड़ी देर चल बेटी, थोड़ी तेरी तबीयत ठीक हो जाए, काम कर ले या जिया भाई अपना काम कर लग रही है। ठीक है, मैं इसने ऊपर चालन की कहूँ, मेरी भी पूरे दिन तबीयत खराब रही है, मैं चल थोड़ी देर ऊपर जावांगे भाई। बस आज एक यह ड्राइंग करी है, देख लो ये वाली, और कुछ नहीं करा है, सिर्फ एक यह ड्राइंग करी है आज श्याम बाबा की। और यह मान नहीं रही, एक टमाटर खाऊंगा ये रहा, ताकि मन ठीक हो जाए। यह अपने लग रही है क्या की मशीन लेगा वो, वसु भाई मशीन लेने जा रहा है वेट नापन वाली, तो ये अपना वेट वैट नापते होंगे। आज मैं टमाटर खाऊंगा, सब्जी रोटी इसने बना ली, मेरा तो बिल्कुल नहीं मन नहीं है, सब्जी बनाई है, रोटी ना बनाई है। वो आ गया भाई मशीन लेके, तो देखते हैं किसमें कितना वेट है। कम हो रहा था मेरा, तो अब थोड़ा ही सा हो रहा है, बढ़ भी गया वो भाई। वहाँ जब गया तो मौसम चेंज हो गया, तो वहाँ जाके बुखार चढ़ गया, वहाँ ठीक हुआ, फिर यहाँ आया, यहाँ आने के बाद फिर मौसम चेंज हो गया, फिर बुखार चढ़ गया। 1 मिनट देखो वेट दिखाता हूँ मैं, फिलहाल देख लो भाई इतना वेट है 106 किलो, 115 किलो वजन था, 9 किलो वजन कम हो गया। अब वसु देखेगा वसु का कितना वेट है, कम हो गया ना, मैं कम होगा। वसु का कितना है 34, वसु का 34, 36 था मेरा, 36 था, इसका भी कम हो गया। इसका वजन देख लो भाई कितना हो गया 76, 80 बताओगे 80 था। 4 किलो हुए। भाई ऊपर चलता हूँ, ऊपर देखता हूँ मौसम कैसा हो रहा है। मैं तो यानी पता नहीं, वैसे मन हो रहा है कि कुछ भी चीज़ अच्छी नहीं लग रही। अब ऊपर चलता हूँ, ऊपर का मौसम और देखता हूँ। यानी आज तो मैं सोया हूँ, इतना सो लिया बहुत ज़्यादा। ओए होए गर्मी सी लगे भाई, ऊपर तो सूरज छिपने वाला है भाई, सही टाइम पा गया। देखो कितना बढ़िया लग रहा है सूरज छिपता हुआ, बहुत जल्दी छिप जाए भाई। मौसम सही हो रहा है, देखो मैं आपने दिखा दूं, काफी दिन में गांव का नज़ारा देखोगे। टाइम पास ना हो रहा है, कल स्कूल में जाना ही मन नहीं कर रहा है। अंदर से ऐसा हो रहा है जैसे पता नहीं क्या कर लिया हो, यानी मन भरसा रहा है हर एक चीज़ थे। ऐसे गए केदारनाथ बद्रीनाथ। मैं हमारे यहाँ आने से पहले गया था, यहाँ बारिश हो रही थी, हम आए और यहाँ बारिश भी चली गई। भाई हो गए अपने स्कूल में जाने के लिए तैयार। वसु भी तैयार हो गया है, वसु रह रहा है, जुराब पहन लग रहा है, ठीक है। और भाई जी आपने तैयार हो रही है, तो भाई मैं भी निकलता हूँ, ये भी जाऊंगे। भाई वसु की है ना तबीयत ज़्यादा खराब हो रही है, और इसमें मैं लेकर फिलहाल उधर जाने लग रहा हूँ। गाड़ी है नहीं, क्योंकि गाड़ी गई हुई है ठीक होने, और गाड़ी को तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, तो मैं इसने बाइक पे लेकर जाने लग रहा हूँ फिलहाल डॉक्टर के पास। देखो इसकी शक्ल भी कैसी हो रही है।